एक दिन उसे अपनी अलमारी में रखा एक पुराना दुपट्टा मिला। उसमें एक बटन अजीब सा था, बाकी सबसे अलग। याद आया, बचपन में उसकी सबसे प्यारी दोस्त ने वो बटन सिल दिया था जब असली वाला टूट गया था। तब से हर सर्दी में वो वही दुपट्टा पहनती है, क्योंकि उसमें सिर्फ गर्मी नहीं, उस दोस्त की झप्पी है जो अब भी महसूस होती है। वो छोटा बटन एक याद है, एक एहसास है। वो दोस्त अब नहीं रही, लेकिन उसकी मौजूदगी हर सर्दी में साथ रहती है। कभी कभी दोस्ती किसी चीज़ में नहीं, एक बटन में भी जिंदा रहती है। हर सुबह बुक स्टोर खुलता था और वहाँ होता था वो छोटा सा ग्रे बिल्ली, इंतज़ार करता। पर मालिक के चले जाने के बाद दरवाज़ा फिर कभी नहीं खुला। फिर भी वो आता रहा। बारिश हो, बर्फ़ या धूप, उसका इंतज़ार जारी रहा। लोग बोले बस एक बिल्ली है, पर वो जानता था दोस्ती कभी बस नहीं होती। फिर एक दिन दुकान फिर से खुली। नया चेहरा, नरम हाथ, एक प्यार भरी पुकार, और बिल्ली अंदर चला गया, जैसे कुछ बदला ही नहीं। जब भी बारिश होती है, एक लड़की अपने पास का छाता उठाती है और जाकर उसे एक बाट पर टांग देती है। वो छाता अपने लिए नहीं, बल्कि एक सड़क पर सोने वाले कुत्ते के लिए होता है। वो कुत्ता हर बार उसी जगह सोता है, भीगते हुए। लड़की और कुत्ते ने कभी बात नहीं की, पर हर बारिश में छाता वहीं टंगा मिलता है, कभी लाल कभी पीला, हर बार साफ सुथरा। कुत्ता समझ गया था, कोई है जो उसकी परवाह करता है। एक दिन बारिश हुई, पर छाता नहीं आया। कुत्ता बाट के नीचे बैठा इंतजार करता रहा। तभी लड़की फिर आई। अब वो स्कूल ड्रेस में थी और हाथ में दो छाते थे। वो मुस्कुराई, एक छाता खुद पर खोला और दूसरा अपने पुराने दोस्त के लिए रख दिया। वो दोनों बारिश में साथ बैठे रहे, छाते के नीचे और दोस्ती की छांव में। कभी कभी बिना शब्दों के भी दिल जुड़ जाते हैं। बरसात की एक नर्म दोपहर थी। दो दोस्तों ने साथ मिलकर एक छोटी लकड़ी की नाव बनाई। नाव की नीचे की तरफ उन्होंने अपने नाम खुदे और एक वादा किया, हमेशा साथ रहेंगे। वो दोनों भीगते रहे, मुस्कुराते रहे, जैसे ये पल कभी ना खत्म हो। फिर वक्त गुजर गया, जिंदगी ने उन्हें अलग कर दिया। सालों तक वो नाव भी अकेली बहती रही। सालों बाद एक दोस्त लौटा, उसी पुरानी जगह, वहीं बारिश में एक छोटी सी लकड़ी की नाव किनारे पर अटकी मिली। अब भी उस पर वही दो नाम हल्के से दिखाई दे रहे थे। वही वादा, वही एहसास, जैसे दोस्ती अब भी जिंदा हो। कभी कभी एक छोटी सी नाव दोस्ती की सबसे बड़ी याद बन जाती है। द वुडन बोट प्रॉमिस। हर शाम दो दोस्त एक बेंच पर साथ बैठते थे। 2 कप चाय बनती थी और चुपचाप साथ बीतता था वक्त। फिर एक दिन एक दोस्त नहीं आया, लेकिन दूसरे ने फिर भी 2 कप चाय रखी। एक कप भरा था और दूसरा सिर्फ यादों से। कुछ दोस्तियाँ बिना शब्दों के भी जिंदा रहती हैं। एक कप उस दोस्त के लिए जो अब दिखता नहीं पर दिल में है। कभी आया कभी नहीं, लेकिन दोस्ती हमेशा आई। वो चाय की आदत अब एक प्यारी याद बन गई थी, क्योंकि सच्ची दोस्ती वक्त नहीं देखती, बस साथ निभाती है। एक हरी भरी घाटी में, जहाँ सूरज की गर्मी नरमी से फैली थी, बेल्ला नाम की एक प्यारी गाय शांति से चल रही थी। थोड़ी दूर पास के जंगल में ब्रूनो नाम का एक अकेला भालू रहता था। वो अक्सर दूर से बेल्ला को देखता और किसी दोस्त की ख्वाहिश करता। एक दिन उसकी जिज्ञासा डर से ज्यादा हो गई और वो जंगल से बाहर आ गया। वो धीरे धीरे बेल्ला की ओर बढ़ा, यह नहीं जानता था कि वो कैसे प्रतिक्रिया देगी। बेल्ला ने उसकी आंखों में अपनापन देखा और उसे एक प्यारी मुंह से नमस्ते कहा। उसी पल से एक अनोखी दोस्ती की शुरुआत हो गई। बेल्ला ने ब्रूनो को घास के मैदान की खुशियाँ दिखाई, तितलियाँ पकड़ना, धूप सेंकना और तारों को निहारना, और ब्रूनो ने उसे जंगल की दुनिया दिखाई, पेड़ों पर चढ़ना, नदियों में मछली पकड़ना और ऋतुओं का बदलना। उनकी दोस्ती हर दिन गहरी होती गई और उन्होंने साबित किया कि सच्ची दोस्ती कहीं भी पनप सकती है, चाहे दिल कितने भी अलग क्यों ना हो। एक ठंडी सुबह जब सब कुछ शांत था, अचानक काले बादल मैदान पर छा गए। बेला ने डरते हुए आसमान की ओर देखा। उसे गरजती बिजली से बहुत डर लगता था। ब्रूनो ने उसकी आंखों में अपना गिरा पूर डर देखा।
वो धीरे से उसके पास आया और प्यार से अपना पंजा उसके ऊपर रखा। चिंता मत करो, उसने कहा, चलो मेरे जंगल में शरण लेते हैं। तेज हवाओं और मूसलधार बारिश के बीच वो दोनों एक बड़े देवदार के पेड़ के नीचे छिप गए। बाहर तूफान रेजिंग था, लेकिन बेला खुद को ब्रूनो के साथ पूरी तरह सुरक्षित महसूस कर रही थी। तूफान के बाद जंगल की हर चीज चमकने लगी। ब्रूनो के फर से पानी की बूंदें टपक रही थीं और बेला की नाक पर कुछ पत्तियां गुदगुदी कर रही थीं। वो हंस पड़ी। इतनी सुकून भरी हंसी तूफान के बाद पहली बार आई थी। लेकिन जैसे ही सब कुछ शांत हुआ, मैदान में कुछ जंगली सूअर घुस आए। उनकी आंखों में शक था। They didn't trust outsiders। ब्रूनो ने हाथ बढ़ाकर उनका स्वागत किया, लेकिन उन्होंने उसकी बातों का मजाक उड़ाया। बेला बिना डरे उसके साथ खड़ी हो गई। वो जानती थी सच्ची दोस्ती में कभी पीछे नहीं हटते। रात के समय चांद की रोशनी में सभी ने साथ खाना खाया, हंसी बाटी और संगीत की तरह चुपचाप नाचे। बेला और ब्रूनो ने सबको दिखाया कि शांति और प्यार साथ चल सकते हैं। धीरे धीरे सूअरों की आंखों में बदलाव आने लगा। उन्होंने ऐसी दोस्ती पहले कभी नहीं देखी थी, इतनी सच्ची, इतनी अटूट। एक एक कर सब मुस्कुराने लगे और पास आकर जुड़ने लगे। जैसे ही वसंत आया, मैदान और जंगल एक हो गए। अब वहाँ सभी जानवर साथ रहते, खेलते और खुशियाँ बांटते थे। वहाँ अब न कोई बाहर वाला था, न कोई अकेला। सूरज ढल रहा था। बेला और ब्रूनो एक साथ बैठे अपने नए शांतिपूर्ण संसार को निहार रहे थे। उन्होंने साबित कर दिया, अगर साथ सच्चा हो तो दोस्ती दुनिया को भी बदल सकती है। एक दिन बेला और ब्रूनो जंगल के उस हिस्से में पहुंचे जहां वो पहले कभी नहीं गए थे। वहां की हवा कुछ अलग थी। पेड़ों पर रोशनियां टिमटिमा रही थीं और चारों ओर एक रहस्यमयी सरसराहट थी। जंगल के बीचों बीच खड़ा था एक विशाल प्राचीन पेड़, जिसकी छाल पर जानवरों की चमकती कहानियां उकेरी गई थीं। ब्रूनो ने धीरे से अपनी पंजा उस पेड़ पर रखा और तभी एक जादुई दृश्य सामने आया। उन्होंने देखा दो जानवर जो कभी दुश्मन थे, समय के साथ सबसे अच्छे दोस्त बन गए। बेला की आंखें चमक उठीं। अब वो समझ चुकी थी, हर प्राणी की एक कहानी होती है और हर कहानी में छिपी होती है कोई गहरी सीख। उसी पेड़ के नीचे बेला और ब्रूनो ने भी अपनी दोस्ती की कहानी सबको सुनाई। खरगोश, चिड़िया, लोमड़ी और हिरण सब सुनते रहे चुपचाप। उनकी दोस्ती जो साहस और दया पर बनी थी, अब जंगल की एक अमर कथा बन चुकी थी। और उस दिन से हर पत्ता, हर हवा, हर धड़कन उनकी कहानी कहने लगी। एक कहानी जो बताती है कि सच्ची समझदारी और प्यार से दुनिया बदली जा सकती है।